तो आज मैं आपको बम्बई दिखाऊंगी मेरे नज़रिए से. ऐसा होता है ना कि हम जब प्यार में होते हैं, चाहे वो एक तरफा ही क्यों ना हो, हमें चीज़ें खूबसूरत नज़र आने लग जाती हैं. हमें शाम, रात, चांद, तारे, शहर, नदी, नहर, दरिया, किनारे, सब कुछ सुंदर लगने लग जाते हैं. तो बस ऐसा सही चल रहा है मेरे साथ कुछ. तो बम्बई मेरे नज़रिए से देख लीजिए. कभी कभी ये शहर बहुत यंत्रवत सा मालूम होता है. चाबी भरे खिलौने सवेरे से अंधेरे तक बस नाचते ही जा रहे हैं, बस भागते ही जा रहे हैं. लोकल की भीड़ में कुछ आंखें एकदम बेजार सी हैं, कुछ अभी अभी टूटे तारे सी चमकदार, और कुछ एकदम खाली हैं, जैसे सपने बह गए हों सारे. आसमान की होड़ में अपना कद बढ़ाती इमारतें, तो कहीं कोने कोने को घर कह सकने की मशक्कत में जुटे लोग. बम्बई शहर बहुत सारे हिस्सों में बटा हुआ है, ऐसा कि किसी 24 मंजिला इमारत के लिफ्ट के बाहर इंतज़ार करते वक्त किसी को देखकर मुस्कुराने से पहले भी 100 दफ़ा सोचना होता है कि जवाब में मुस्कुराहट आएगी या फिर कोई उड़ती सी सवालिया निगाह. तो एक तरफ छोटी छोटी तंग गलियों से सटे घरों के दरवाजे और उन दरवाज़ों पर बैठी खूबसूरत सी मुस्कुराहट. मैं बम्बई जाने कौन से रंगीन नज़रियों से देखती आई हूँ, और वजह तुम रहे हो. हर तरफ जूझते से लोग हैं, बौखलाई से भीड़ में, लोकल में, एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक एक भारी सा बैग उठाए मैक्सी पहने एक बुजुर्ग सी आंटी रबर बैंड्स और हेयर बैंड्स बेचती हैं. मैं उनकी उम्र और उम्र से टकराते हौसले को देखकर हैरान रह जाती हूँ. भूख इंसान से क्या क्या नहीं कराती है. एक तरफ कुछ बहुत बड़ी सी इमारतों की बालकनी से कुछ चेहरे नीचे रस्सी फेंक रहे हैं, नीचे झोपड़ी के छज्जों पे कुछ चेहरे अपने सपने उस रस्सी में बांधकर बेच रहे हैं. समंदर इन सपनों की बोलियां लगते देखता है. समंदर हर रोज एक नई कहानी पनपते देखता है, और फिर तथ्यों को वो कहानी निगलते देखता है. समंदर यहाँ बहुत कुछ देखता है और अपने में दफन कर लेता है. मेरे लिए तुम समंदर जैसे हो. समंदर मुझे बहुत पसंद है, शांत और शोर का संगम. मैं समंदर से जुड़ी तुम्हारी कुछ यादें अपने खुले बाल समेट कर जूड़े में बांध घर ले आती हूँ. मेरे लिए शहर बहुत अजनबी है और नितांत अपना भी. धूल, मिट्टी, भीड़, भागदौड़, उधड़ी सड़कें, हवा में झूलते पुल, झूमती इमारतें, चमकते बिलबोर्ड, उम्मीदों का एक बाजार, दरिया की उलझन, और इन सब के बीच कभी कभी फुर्सत की सांस लेता भूल भुलैया सा ये शहर. ये तुम्हारा बम्बई अब मेरा भी हो चुका है. कहीं ना कहीं हमारे बीच कुछ कुछ नहीं से कुछ तो है वाला रिश्ता पनप गया है. तो शायद तुम्हारे मेरे बीच में भी कुछ नहीं से कुछ तो है पनपने लगा है. ये शहर मैंने कभी सोचा नहीं था ऐसा होगा, मगर बहुत ज़रूरी सा हो गया है आजकल. ये शहर और तुम, मेरे लिए बम्बई का अस्तित्व हमेशा शायद यही रहने वाला है कि ये शहर तुम्हारा शहर है और मुझे इसके हर हिस्से, हर एक रंग से प्यार है. जैसे तुम से प्यार है, वैसे ही शहर से प्यार है. शुक्रिया.